अस्सलामुअलैकुम। ब्रुक्स केमिकल सर्विसेज में खुशामदीद। तो आज हम आपके लिए लाए हैं छोटी सी क्लिप जिसमें हम आपको दिखाएंगे कि छतों के ऊपर किस तरह से हम शीट को चिपकाते हैं और क्या फार्मूला इस्तेमाल करते हैं। तो नीचे से डबल लेयर्स लगाने के बाद जॉइंट्स क्रैक्स वगैरह की अच्छी तरह से रिपेयरिंग के बाद इस तरह से हम शीट को पूरी तरह से छतों पे चिपका देते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अगर आपको भी हमारी वाटर प्रूफिंग सर्विसेज चाहिए तो हमारे दिए गए नंबरों पर रब्ता करें। हमारी सर्विसेज पूरे पाकिस्तान में हैं।